students, today in the mathematics class we will discuss exercise number 7.1 of the chapter triangle. Okay, so in this exercise there are 8 questions and we will discuss all the questions, try to discuss all the questions within the time. Okay, this question is: in quadrilateral ABCD, AC is equal to AD and AB bisects angle A, show that triangle ABC is congruent to triangle ADB. What can you say about BC and BD? So the question, in this question the figure is given like this. This is the figure for the question number 1. This is A, B and upar C hai aur ye D hai. This angle is equal to this angle because AB bisects angle A. So angle 1 is equal to angle 2. Now you have to prove that angle ABC is congruent to triangle ADB. Okay, ABD. Okay, so in this question what you do? देखिए साफ साफ दिख रहा है ये एंगल एंड AC is equal to also given AC is equal to AD. So ये साइड इसके बराबर, ये एंगल इसके बराबर एंड दिस साइड इज कॉमन टू बोथ द ट्राइंगल्स, देयरफॉर द ट्राइंगल्स आर congruent. ओके, इन ट्राइंगल ABC एंड ट्राइंगल ABD AC is equal to AD. AC is equal to AD. Given. Okay, now angle 1 is equal to angle 2. This is also given. Okay, because angle AB is the bisector of angle A. So angle 1 is equal to angle 2. Therefore, now third is AB is equal to AB. That is common to both the triangle. Both the triangles, AB is the common side. Okay, so therefore by using SAS, triangle ABC will be congruent to triangle ABD by using SAS. Okay, now therefore, first thing is proved now, and you have to usme pucha gaya, what can you say about the BC and BD? So BC will be equal to BD by using CPCT, corresponding part of the congruent triangle. ठीक है, it's very easy. Question number 2, students. In this question, ABCD is a quadrilateral in which AD is equal to BC, angle DAB is equal to angle CBA, and prove that the triangle ABD is congruent to triangle BAC. Second is BD is equal to AC. And third, you have to prove angle ABD is equal to angle BAC. I am explaining this question because ye is quadrilateral mein, it is given that AD is equal to BC and angle BAD, ye wala angle pura is equal to this angle B. Ye pura angle ABC ke barabar hai. ठीक है, तो आपको प्रूव करना है कि ये दोनों ट्राइंगल दिस विल बी कॉन्ग्रुएंट टू ट्राइंगल दिस, ये वाले ट्राइंगल के कॉन्ग्रुएंट होगा. ये दोनों ट्राइंगल जिसको मैंने अभी शेड किया है, शायद आपको दिख रहा होगा, शेड करता हुआ करा हुआ दिख रहा होगा आपको. ये ट्राइंगल को और ये ट्राइंगल दो ऐसे रखे हैं, इनको आपको कॉन्ग्रुएंट प्रूव करना है. तो आप देख रहे हैं इसमें इन ट्राइंगल मैं ले रहा हूं ऐसे ए बी सी, ए बी सी, सॉरी ए बी सी, ए बी डी, सॉरी ए बी डी एंड ट्राइंगल ए बी ए सी, क्योंकि एंगल ए एंगल बी के बराबर है तो यहां बी आएगा पहले और एंगल बी को हमें प्रूव करना है एंगल ए के, यह वो आ जाएंगे इसलिए बी ए सी.
okay, because AD is equal to BC. It is given AD or BC. जहां AD है वहां पे B और C आना चाहिए. ठीक है. So in this triangle we see that AD is equal to, मैं इस पूरे बड़े एंगल को एंगल 1 लिख दे रहा हूं ये, और इस एंगल को 2 लिख दे रहा हूं, और ये वाला एंगल मैं 3 लिख रहा हूं, और इस एंगल को मैं 4 लिख रहा हूं, जिससे हमको बी ए सी और बी ए डी ये सब लिखना ना पड़े. ओके तो ये हो गया आपका एंगल ए डी इज इक्वल टू बी सी गिवेन. ठीक है, ये देखिए ए डी और बी सी बराबर है, गिवेन है. देयरफॉर एंगल 1 इज इक्वल टू एंगल 2, ये भी गिवेन है. एंड ए बी, ए बी इज इक्वल टू बी ए, ये कॉमन साइड है. ठीक है, देयर फोर ट्राइंगल ए बी डी विल बी कॉन्ग्रुएंट टू ट्राइंगल बी ए सी बाय यूजिंग एस ए एस, साइड एंगल साइड, साइड एंगल साइड. देयर फोर बाय यूजिंग एस ए एस वी कैन, वी हैव मेक द ट्राइंगल्स कॉन्ग्रुएंट. नाउ नाउ व्हाट हैपन, ये ट्राइंगल कॉन्ग्रुएंट होने से हमको प्रूव करना है कि बी सी बी डी इज इक्वल टू ए सी. देयर फोर बी डी इज इक्वल टू ए सी हो गया बाई यूजिंग सी पी सी टी करस्पॉन्डिंग पार्ट ऑफ द कॉन्ग्रुएंट ट्राइंगल. ओके अब आपको प्रूव करना है कि देयर फोर एंगल, ये देखिए इस एंगल में ये जो ट्राइंगल है आपका ए बी डी, ए बी डी इसमें एंगल 3 आ रहा है. ठीक है, इन ए बी डी इसमें एंगल आएगा 4, और एंगल बी ए डी इसमें आएगा एंगल 3. देयरफॉर एंगल 4 इज इक्वल टू एंगल 3. थर्ड एंगल मतलब ये वाला एंगल, ये वाला एंगल देखिए इस ट्राइंगल में है, ये वाले ट्राइंगल में, और एंगल 2 जो है वो ये वाले ट्राइंगल में है. तो उस ट्राइंगल का ये पार्ट जो है ना, ये बी ए सी ट्राइंगल में आएगा. 4 एंगल 4 बी ए सी में आएगा, यहां 4 होना चाहिए, और एंगल 3 आएगा ये वाले ट्राइंगल बी ए डी, ए बी डी में यहां पे आएगा एंगल 3. सो एंगल 3 इज इक्वल टू एंगल 4 बाय यूजिंग सी पी सी टी. ओके समझ में आ गया. Now, sir, question number 3. AD and BC are equal perpendiculars to a line segment AB. In the figure given, show that CD bisects AB. In this figure, it is given that these are the perpendiculars on AB. AB is the line segment. Is pe ye perpendicular DA hai aur ye BC hai. Both are equal to each other. And we have to prove that कि ये जो DC है ये AB को bisect कर रहे हैं, मतलब हमको ये prove करना है. If this point is O, तो हमें prove करना है कि OB is equal to OA. ठीक है, so what we do? आप देखिए AB जो है एक line segment है, और ये 90 है, ये भी 90 degree है. ठीक है, so question number 3. AB is a line segment. Is इसमें आप लिखेंगे BC is perpendicular to AB and DA is also perpendicular to AB. Therefore, BC will be parallel to AD. BC will be parallel to AD because ये देखिए ये alternate interior angles है, ये देखिए Z बन रहा है. तो ये ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स हो गए, इसलिए ये दोनों 90-90 के इक्वल है, इसलिए दोनों लाइन कैसी होगी, पैरेलल होगी. ओके नाउ अगर ये पैरेलल है, देयरफॉर आप देख सकते हैं बीसी इज पैरेलल टू एडी एंड सीडी इज द ट्रांसवर्सल. ठीक है, तो सीडी हो गया ट्रांसवर्सल, therefore angle 1 will be equal to angle 2. ठीक है, therefore angle 1 is equal to angle 2
इसको हम लोग लिख सकते हैं अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स. ओके, नाउ अब हमें ये दोनों ट्राइंगल्स को कॉन्ग्रुएंट प्रूव कर देंगे, हमको करना होगा जिससे ये प्रूव हो जाए कि ये दोनों साइड्स बराबर हो. ठीक है, तो हम लेंगे इन ट्राइंगल बी ओ सी एंड ट्राइंगल ए ओ डी. ए ओ डी ये सीक्वेंस लिखना सीखे आप. 90 डिग्री यहां पर आए और यहां पर, वैसे यहां 90 डिग्री जाएंगे, यहां जाएंगे कॉर्नर, फिर यहां आएंगे. ओके, इस तरीके से चल रहा. तो इसमें देखिए आप, यहां पर लिखा हुआ है कि एंगल बी इज इक्वल टू एंगल ए इज इक्वल टू 90 डिग्री. फिर आप यहां लिखेंगे बी सी इज इक्वल टू ए डी. ये देखिए बी सी इज इक्वल टू ए डी. एंगल बी, जहां पर एंगल बी है वहां एंगल ए लिखा हुआ है, और बी सी इज इक्वल टू ए डी. एंड आप देख रहे हैं एंगल सी इज इक्वल टू एंगल डी. एंगल सी इज इक्वल टू एंगल डी, जिसको मैं लिखूंगा एंगल वन इज इक्वल टू एंगल टू. ठीक है, प्रूव किया है अभी हमने, ये गिवन है. और यहां पर आप लिखेंगे प्रूव्ड अबव. देयरफोर ट्राइंगल बी ओ सी विल बी कॉन्ग्रुएंट टू ट्राइंगल ए ओ डी By using angle side angle. दो एंगल उसके बीच की साइड, इस ट्राइंगल के दो एंगल और उसके बीच की साइड के बराबर है. तो ये दोनों ट्राइंगल ए एस ए से कॉन्ग्रुएंट हो गए. इससे हमें मिला बी ओ इज इक्वल टू ए ओ एंड हेंस प्रूव बाय सी पी सी टी. ठीक है, समझ में आया आपको. नेक्स्ट क्वेश्चन फोर. एंगल सॉरी लाइन एल इज पैरेलल टू लाइन एम एंड लाइन पी इज पैरेलल टू लाइन क्यू. ठीक है, इंटरसेक्टिंग एट पॉइंट ए बी सी डी ए सी इज जॉइन. ठीक है, यू हैव टू प्रूव दैट ट्राइंगल ए बी सी इज कॉन्ग्रुएंट टू ट्राइंगल सी डी बी. ये ट्राइंगल इसके कॉन्ग्रुएंट होगा. ठीक है, तो आप लिखेंगे L इज पैरेलल टू M एंड AC इज द ट्रांसवर्सल. ठीक है, देयरफोर एंगल वन इज इक्वल टू एंगल टू बाय यूजिंग अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स. ओके, नाउ एंगल लाइन P इज पैरेलल टू लाइन Q एंड अगेन ए सी इज द ट्रांसवर्सल. ठीक है, तो देयरफोर एंगल 3 इज इक्वल टू एंगल 4. दिस इज ऑल्सो ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स. नाउ इन ट्राइंगल ए बी सी and triangle CDA. ठीक है, so angle 1 is equal to angle 2. इस triangle का angle 1 is equal to इस triangle dotted बना दे रहा हूं मैं, इस triangle का angle 2. मतलब मुझे angle 2 यहां लिखना होगा और angle 1 यहां लिखना. angle 1 is equal to angle 2 या angle 2 is equal to angle 1 because angle 2 is lying in ABC. And angle 1 is lying in triangle CDA. Therefore, and you see AC is equal to CA. Ye dekhi, AC is equal to CA. And angle 3 is equal to angle 4. This is proved above. This is common. And this is proved above. Therefore, triangle ABC is congruent to triangle CDA by using angle side angle. And hence proved. Okay, samajh mein aaya aapko? Last one, question number 5. Line L is the bisector of angle A
This is the line L, which is bisector of angle A. Therefore, angle 1 is equal to angle 2. Okay. And in this question, it is also written ki, angle A, B is any point on line L. And BQ and BP are the perpendiculars from B to arms, this, arms of angle A. Show that the triangle APB is congruent to triangle AQB. And we have to prove that the B point is equidistant from the arms of this. मतलब एंगल ए के जो दो आर्म्स है उससे बी पॉइंट इक्वल डिस्टेंस पे है. अल्टीमेटली वी हैव टू प्रूव क्यूबी इज इक्वल टू बीपी. ओके, नाउ व्हाट यू डू इन दिस क्वेश्चन, आप देख रहे हैं दो एंगल बराबर है और एक साइड कॉमन दिख रही है ये. ओके, सो इसमें एंगल साइड यूज कर सकते हैं. सो इन ट्राइंगल ए पी बी एंड ट्राइंगल ए क्यू बी, ठीक है, सो एंगल 1 इज इक्वल टू एंगल 2, इसको आप गिवन लिख सकते हैं बिकॉज एंगल L इज द बाइसेक्टर ऑफ एंगल A, देयरफॉर एंगल 1 इज इक्वल टू एंगल 2, मस्ट बी इक्वल टू एंगल 1 इज इक्वल टू एंगल 2. ओके, नाउ नेक्स्ट इज एंगल P इज इक्वल टू एंगल Q, ईच इज इक्वल टू 90 डिग्रीज एंड AB इज इक्वल टू AB. That is common. Therefore, triangle APB will be congruent to triangle AQB by using AAS. ठीक है? समझ में आ गया? Therefore, triangle तो congruent हो गया, एक part हो गया. Second part आपको लिखना है BPB. Is equal to QB. This is CPCD, and hence proved. यही prove करना था कि B जो point है, वो इस line से और इस line से equal distance पर होगा. Okay. Now the student question number 6. In this question, it is given the figure. In this figure, this is a quadrilateral, and AD and DC or AC are given there. In this figure, AB is equal to AD and AE is equal to AC and angle 1 is equal to angle 2. Now you have to prove two things. One is angle BAD. Show that BC is equal to DE. हमको prove करना है BC is equal to DE. ये देखिए, ये इसके बराबर prove करना है. तो अब जरा देखिए इस triangle में BC कौन से ट्राइंगल में आ रहा है, ये देखिए ABC ट्राइंगल में आ रहा है, ये ट्राइंगल, ठीक है, और DE कौन से ट्राइंगल में आ रहा है, ये ट्राइंगल दिख रहा है ना, ये वाला ट्राइंगल जो दिख रहा है ADE इस ट्राइंगल में है. तो ये दो ट्राइंगल आपको दिख रहे हैं, एक दिख रहा है ABC और ADE, इन दोनों को आपको कॉन्ग्रुएंट प्रूव करना है. तो अगर मैं इसको मिटा दूं तो और थोड़ा क्लियर हो जाएगा. ये देखिए मैंने इसको मिटा दिया, अब क्लियर है. दो ट्राइंगल दिख रहे हैं आपको, एक ये ट्राइंगल दिख रहा है और एक ये ट्राइंगल दिख रहा है, दोनों थोड़ा सा एक दूसरे के ओवरलैप कर रहे हैं, ठीक है. सो ये लाइन मैंने मिटा दी है, यहां से मिटा दी, इससे थोड़ा क्लियर हो जाएगा. ओके, नाउ अब देखिए एंगल 1 जो दिया हुआ है That is equal to angle 2, given है, ठीक है. और अगर इस एंगल को हम 3, एंगल 3 को एड कर दें दोनों में, तो एंगल 1 प्लस एंगल 3 इज इक्वल टू एंगल 2 प्लस एंगल 3, ठीक है. सो इससे ये प्रूफ हो गया कि ये पूरा एंगल इस पूरे एंगल के बराबर होगा. मतलब एंगल बी ए सी इज इक्वल टू एंगल ई ए डी, ठीक है, हो गया, समझ में आ गया एकदम. अब देखिए दोनों ट्राइंगल को बहुत आसानी से कॉम्प्लीट प्रूव कर सकते हैं. ट्राइंगल लेंगे हम ए बी सी, ए बी सी एंड ट्राइंगल ए डी
ABC and ADE. ADE. क्यों ऐसा लिया? देखिए AB किसके बराबर है? आपको AD के बराबर. तो हम इसमें AB लेंगे तो वहां पहले AD लेना होगा. ठीक है, उसके बाद देखिए आप एंगल A is equal to एंगल AB है. ठीक है, इसलिए AB और ADR. उसके बाद देखिए आप एंगल AE साइड AC is equal to AE है. So, यहां पे जब AC है तो यहां पर AE होना चाहिए. ठीक है, दिस इज द सीक्वेंस. नाउ एंगल B आप देख सकते हैं इसमें कि AB साइड AB इज इक्वल टू साइड AD. एंगल A मतलब एंगल BAC इज इक्वल टू एंगल EAD एंड थर्ड साइड AC इज इक्वल टू AE. Therefore, अब ये देखिए ये दोनों ट्रायंगल में गिवन है, ये आपने प्रूव्ड अबव किया है और ये भी गिवन है. Therefore, ट्रायंगल ABC विल बी congruent टू ट्रायंगल ADE बाय यूजिंग SAS. Therefore, वी कैन से दैट BC इज इक्वल टू DE. BC is equal to DE. CP, CT, corresponding part of congruent triangle. ठीक है, समझ. Now student, question number 8. Because question number 7 I have solved in earlier videos. Okay. So I'm here sharing you the solution of question number 8. But what is the question number 8? In the triangle ABC, right angle at C, M is the midpoint of hypotenuse AB. C is joined to M and produced to D, such that DM is equal to CM. Point D joined to B. Show that four things we have to prove. Triangle AMC is congruent to triangle BMD. Triangle DBC is right angle, and triangle DBC is congruent to triangle AACB. And CM is equal to half of AB. So, मैं इसको explain कर देता हूं आपको question. इसमें ये दिखा हुआ है कि ये एक right angle triangle है. इसमें ये angle 90 degree का है. C, ये M is the midpoint of AB. AB का midpoint है. Therefore, BM is equal to MA. Okay? और इस C को M से join करके आगे produce किया गया है such that MC is equal to MD. ये और ये बराबर है, बनाया गया, इसको join किया गया है. हमको prove करना है कि ये जो पहले triangle, ये वाला triangle, इसके congruent prove करना है. फिर ये बड़ा triangle, इस बड़े triangle के congruent prove करना है, right angle prove करना है इसको. फिर उसके बाद triangles को congruent prove करना है. Then we have to prove that the CM is half of AB. ठीक है, so इसको कैसे करेंगे? इसको करने के लिए सबसे पहले हम देखेंगे ये triangles को common prove करते हैं. मतलब पहले हम ये triangle लेने जा रहे हैं, ये दोनों triangles, एक ये triangle और एक ये वाला triangle. इन दोनों triangle में देखिए, इन triangle AMC, AMC, triangle AMC and triangle BMD, BMD. In this triangle आप देख रहे हैं कि AM is equal to BM है, since M is the midpoint of AB, therefore आप लिख सकते हैं इसमें given. Now, यहां पे देखिए MC is equal to MD. ठीक है, ये भी given है. And आप देख रहे हैं कि angle 1 is equal to angle 2. Angle 1 is equal to angle 2. Vertically opposite angles. Therefore, triangle AMC will be congruent to triangle BMD by using SAS. Okay, अब SAS ले से क्या होगा?
ऐसे एस मिलने से ये होगा कि एंगल ए जो है ये एंगल बी के बराबर हो जाएगा। देखिए एंगल ए और एंगल बी यहां देख सकते हैं, एंगल ए इज इक्वल टू एंगल बी, एंगल एम इज इक्वल टू एंगल एम वर्टिकल इक्वल एंगल, एंगल सी इज इक्वल टू एंगल डी, हम एंगल सी और एंगल डी से भी ऐसा करके भी ले सकते हैं। तो मैंने लिखा एंगल ए इज इक्वल टू एंगल बी। अब देखिए ये दोनों एंगल ये देखिए जेड बन रहा है, बट दीज आर द ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स एंड व्हेन ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स आर इक्वल देन द लाइंस विल बी पैरेलल। देयरफोर इसमें आप लिख सकते हैं बट दीज आर ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स therefore AC will be parallel to BD। therefore अगर ये दोनों parallel है और यहां 90 है तो यहां भी 90 होना चाहिए, को इंटीरियर एंगल्स का सम 180 डिग्री होता है। ये देखिए ऐसे समझ सकते हैं आप, ये देखिए यहां 90, अगर ये दोनों parallel है ये ट्रांसवर्सल है तो ये 90 है तो ये भी 90 होना चाहिए को इंटीरियर एंगल्स। देयरफॉर वी कैन से दैट एंगल डी बी सी इज इक्वल टू 90 डिग्री बिकॉज एंगल सी इज ऑल्सो 90 डिग्री। ओके तो इतना तो हो गया, सेकेंड पार्ट कंप्लीट हो गया। नाउ वी कैन से दैट ये देखिए ट्राइंगल ये और ये ट्राइंगल दोनों कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। यहां से सीपीसीडी से एक और चीज मिलेगी हमको, वो मिलेगी AC इज इक्वल टू DB, ठीक है सीबीसीडी से, और एक ये मिला था, ठीक है। अब देखिए दोनों ट्राइंगल को आप आसानी से कॉन्ग्रुएंट प्रूव कर सकते हैं, मैं यहां लिख दे रहा हूं या मैं इसको पहले मिटा देता हूं इतना, ठीक है। तो पहले मैंने ये ट्राइंगल को इसके कॉन्ग्रुएंट प्रूव किया, कॉन्ग्रुएंट प्रूव करने से हमें दो चीजें मिली, एक तो ये वाली साइड बराबर हो गई इसके और ये एंगल बराबर हो गया इसके। अब ये दोनों एंगल कैसे ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स हैं, इससे क्या प्रूव हो गया कि डीबी और एसी आर द पैरेलल लाइंस। तो अगर ये पैरेलल लाइंस हैं और ये 90 है तो ये भी 90 डिग्री होना चाहिए। ओके सो ये अब आगे करने के लिए थोड़ा मुझे मिटाना पड़ेगा। हाँ इन ट्राइंगल ए सी बी एंड ट्राइंगल डी बी सी आप देखिए ए सी इज इक्वल टू डी बी, ये आपने प्रूव किया है प्रूव्ड अबव, ठीक है। एंगल बी इज इक्वल टू एंगल सी, सॉरी यहां एंगल सी होना चाहिए यहां एंगल बी होना चाहिए, एंगल सी इज इक्वल टू एंगल बी इज इक्वल टू 90 डिग्री, और आप यहां देख रहे हैं सी बी इज इक्वल टू यहां देख रहे हैं बी सी कॉमन साइड, ठीक है कॉमन साइड। देयरफॉर ट्राइंगल ए सी बी इज कॉन्ग्रुएंट टू ट्राइंगल डी बी सी बाय यूजिंग एस ए एस साइड एंगल साइड। अब फायदा क्या हुआ इसको दोनों को कॉन्ग्रुएंट प्रूव करने से, वी गेट ए बी इज इक्वल टू सी बी CP CT। अब देखिए सी ए मैं इसको थोड़ा उल्टा करके लिख रहा हूं, मैं लिख रहा हूं कि ये जो CD है दैट इज AB इक्वल टू, अब हम इसको CD को क्या लिख सकते हैं ट्वाइस ऑफ CM बिकॉज ये दोनों बराबर हैं, ठीक है। सो इसको लिख सकते हैं ट्वाइस ऑफ CM इज इक्वल टू AB, hence CM is equal to half of AB and hence proved। This is very important question of this exercise। Okay student, यहां पर मैं discuss कर रहा हूं एक और extra question because exercise 7.1 is finished, तो मैं यहां पर एक extra question आपसे discuss कर रहा हूं। This is a parallel trapezium ABCD, AB is parallel to DC, okay?
P and Q are the midpoints, and they are, if they are joined, they are perpendicular to AB and BC. Now you have to prove that AD is equal to BC. Matlab non-parallel sides are equal to each other. So for this, what you do? देखिए, अगर इन दोनों को कॉमन प्रूव करना है तो हमें ट्राइंगल तो बनाना पड़ेगा, ठीक है। सो ट्राइंगल कैसे बनाएंगे, तो उसके लिए मैं क्या कर रहा हूं, यहां पर देखिए, ये इसको ज्वाइन कर रहा हूं, ये इसको भी ज्वाइन कर दे रहा हूं। अब ये ट्राइंगल देखिए, पी क्यू डी और पी क्यू सी में पी क्यू कॉमन है, ये एंगल 90 के है और ये इसके बराबर है, तो दोनों ट्राइंगल कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। नाउ इन ट्राइंगल आप लिख सकते हैं ट्राइंगल पी क्यू डी एंड ट्राइंगल पी क्यू सी। इन दोनों ट्राइंगल में आप देख रहे हैं पी क्यू इज इक्वल टू पी क्यू, दैट इज कॉमन टू ईच अदर, दोनों में, दोनों ट्राइंगल में कॉमन है, सॉरी, ठीक है। सो नाउ एंगल PQD is equal to angle PQC 90 degree है, given है, and DQ यहां पर देखिए QD is equal to QC, this is given because Q is the midpoint of DC, it is given in this question, therefore we see that, therefore क्या मिला, triangle PQD is congruent to triangle PQC by using SAS, side angle side, side angle side, side angle side से दोनों ट्राइंगल कॉन्ग्रुएंट हो गए, तो मिला क्या, मिला ये कि AD is equal to, sorry, PD is equal to PC। ओके, नाउ आप देखिए और एक चीज प्रूव में होगी, ये वाला जो एंगल होगा एंगल 1 विल बी इक्वल टू एंगल 2, ठीक है। सो एंगल 1 इज इक्वल टू एंगल 2, ये दोनों चीजें हमको मिली सी पी सी टी से। अब देखिए ये एंगल ए पी, एंगल ए पी क्यू इज इक्वल टू एंगल बी पी क्यू, BPQ is equal to 90 degree और angle 1 is equal to angle 2 है, angle 1 is equal to angle 2, therefore angle APQ minus angle 1 is equal to angle BPQ minus angle 2, दो बराबर एंगल में से बराबर एंगल्स को माइनस करने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, therefore we get this angle 3 is equal to this angle 4. Therefore, angle 3 is equal to angle 4. Now the question is very easy. अब आप ये दोनों ट्राइंगल को congruent प्रूफ कर दीजिए। ये जो दो ट्राइंगल दिख रहे हैं आपको, इन दोनों ट्राइंगल को आप congruent प्रूफ कर दीजिए। मुझे ट्राइंगल प्रूफ करने के लिए इसको मिटाना पड़ेगा। Now in triangle BAD and triangle PBC, angle ये देखिए आप देख रहे हैं AP is equal to PB, यहां पे लिख सकते हैं आप PA is equal to PB, ये given है, angle 3 is equal to angle 4 proved above, ठीक है, ये and PD is equal to PC, ये भी आपने proved किया है इसके पहले, therefore triangle PAD will be congruent to triangle PBC by using SAS, therefore AD is equal to BC, hence we can see that the
non-parallel sides are equal in this trapezium. Okay, समझ में आया? So that's all for today, students. Okay, so आप exercise 7.1 solve कर लीजिए और जो extra questions हैं आपको मिले उसको भी solve कीजिएगा और जो problem हो आप हमसे पूछ सकते हैं. Okay, see you in next video.